बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला आप सबके लिए हमारे लिए आसानियाँ पैदा करे, आमीन सुम्मा आमीन। आज बहुत ही ज़बरदस्त हेल्दी स्नैक्स की रेसिपी लेकर आई हूँ। यकीन माने ये इतने मज़ेदार, बहुत ही क्रिस्पी से ये रेडी हो जाते हैं। और हमने इसमें ना ही को मैदा यूज़ किया है, ना ही आटा यूज़ किया है, फीलिंग में चिकन भी नहीं ऐड किया। लेकिन ये इतने मज़ेदार हैं कि आप इनको एक दफ़ा ट्राई करेंगे तो बार बार इसकी फरमाइश होगी कि आप इनको बनाकर घर में सबको दें। बच्चे जो हैं वो भी बहुत ही शौक़ से खाएंगे, बड़ों को तो वैसे ही बहुत ही अच्छे लगेंगे। तो आपने इनको ज़रूर ट्राई करना है। हमने इनको रेडी किया है सूजी और दही के साथ, और बहुत ही ये मज़ेदार से ये स्नैक्स रेडी हो जाते हैं। शाम की चाय में बनाएं, बच्चों को टिफ़िन में बना कर दें, नाश्ते में भी आप इनको बना सकते हैं। बहुत ही हेल्दी से स्नैक्स हैं। आप ये देखें, इनकी फिलिंग जो है वो भी बहुत ही ज़बरदस्त सी रेडी हुई है, बहुत ही मज़ेदार सी। तो आपने इनको ज़रूर ट्राई करना है, वीडियो को लास्ट तक देखना है, और चैनल पे न्यू है तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करते जाना है। यहाँ पर मैंने 1 कप सूजी का ले लिया है। सूजी अगर मोटी है तो इसको थोड़ा मशीन में बारीक कर लें। 1/2 कप यहाँ पे मैंने दही ले लिया है, और इसमें अब मैं 1 कप पानी का ऐड कर दूँगी। पानी डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लें ताकि सूजी और दही जो है उसकी गुठलियाँ वगैरह ना रहें। तो अच्छे से मिक्सिंग के बाद इसको हम कवर कर देंगे ऑलमोस्ट 20 से 30 मिनट तक के लिए, ताकि सूजी जो है वो थोड़ी फूल जाए, ये अपना काम कर ले। तो उसके बाद फिर हम नेक्स्ट प्रोसेस जो है वो करेंगे। यहाँ पे हम इसकी फिलिंग रेडी कर लेते हैं, और फिलिंग के लिए मैं ले रही हूँ शिमला मिर्च। यहाँ पे मैंने ले ली है, गाजर मैंने ले ली है, और इनको मैं क्यूब्स की शक्ल में कट कर लिया था, जो तमाम सब्जियां हैं इनको। और प्याज भी मैंने क्यूब्स की शक्ल में कट कर लिया। इसके बाद फिर बंद गोभी जो है उसको भी ले लिया, और वो भी ऐसे ही मैंने कटिंग कर ली है इसकी। और इसमें 2 टेबलस्पून भर के मैंने चीज़ के ऐड कर दिए हैं। ये बहुत ही ज़बरदस्त सी इसका फ्लेवर आएगा। सब्ज़ धनिया भी बारीक कट करके वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया, और अब इसको हम मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें लो से स्पाइसेस जाएंगे, जिसमें नमक मैंने ले लिया है 1/2 टीस्पून, और ये अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं। 1/2 टीस्पून इसमें मैंने कुटी लाल मिर्च ले ली है। 1/4 टीस्पून इसमें मैं डाल दूंगी काली मिर्च, और यहाँ पे मैं इसमें ऑर्गेनो फ्लेक्स जो हैं वो 1/2 टीस्पून वो भी ऐड कर दूंगी, और 1/2 टीस्पून ही इसमें चाट मसाला जाएगा। अब देख रहे हैं यहाँ पे कोई भी स्पेशल स्पाइसेस इसमें ऐड नहीं किए, लेकिन ये इतनी ज़बरदस्त रेडी हुई है। आप चाहें तो इसमें आप केचप भी ऐड कर सकते हैं, मायोनीज भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये वाली फिलिंग जो सिंपल सी है ये बहुत ही अमेजिंग होगी अगर आप इसको इसमें फिल करेंगे। तो यहाँ पे जो हमारी सूजी है वो भी थोड़ी फूल गई है, बस इसको मिक्स कर लेते हैं। अब इसको ब्लेंडिंग जार में हम डाल लेते हैं, और इसको फिर 2 से 3 मिनट के लिए हम इसको अच्छे से ग्राइंड करेंगे, ताकि ये जो है सूजी और दही ये सारा लिक्विड फॉर्म में बहुत पतला सा हो जाए। यहाँ पे मैंने 2 चुटकी के बराबर इसमें नमक भी ऐड कर दिया था। फिर इसको हमने मिक्स कर लिया, और ये देखें इस तरह की कंसिस्टेंसी हमारे पास रेडी हो जाएगी जब इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। और इसको हम बाउल में निकाल लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में आ गया है, इसमें कोई सूजी के अलग से ज़रे नहीं रहे, और ये इस तरह की कंसिस्टेंसी है। और इसी तरह की चाहिए जो चम्मच पे ठहर जाए, इस तरह से इसकी कोटिंग इस तरह की हो जाए। अब यहाँ पे पैन मैंने ले लिया है। पैन जो है उसको मैंने पहले गरम कर लिया था हल्का सा, फिर फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दी। उसके ऊपर मैंने ऑयल डाला है 2 से 3 ड्रॉप्स। उसको मैं ब्रश से अच्छे से फैला लूँगी। ब्रश नहीं है तो आप टिश्यू का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब इसमें जो मैंने लिक्विड रेडी किया था वो भर के मैं ऐड कर दूंगी। यहाँ पे ये देखा है आपने कि फ्लेम जो है वो ऑफ है, और यहाँ पे जो लिक्विड मैंने रेडी किया था उसको किसी डीप से चम्मच के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे। और फिर हम पैन जो है उसको साइडों पे इस तरह सर्कल की तरह घुमाएंगे, ताकि ये जो लिक्विड हमने ऐड किया है ये पतला सा सारे पैन में फैल जाए। क्योंकि हमने बहुत पतले से ये बहुत पतली सी ये शीटें रेडी करनी हैं। और बस देखिए ये इस तरह से ये सारा फैल गया है। अब फ्लेम जो है उसको ऑन कर देंगे, बिल्कुल लो फ्लेम, और बस लो फ्लेम पे हम इसको कुक होने देंगे। और ये देख रहे हैं ये आहिस्ता आहिस्ता दरमियान में से ये अच्छे से कुक हो गए हैं। बस साइडें इसकी थोड़ी लग रही है। तो पैन जो है उसको हम थोड़ा साइडों से हम नीचे स्टीम की तरफ करेंगे, क्योंकि फ्लेम हमने लो रखी है तो सेंटर में फ्लेम जो है वो अच्छे से जा रही है।
तो साइडों पे पैन जो थोड़ा बड़ा है तो फ्लेम जो है वो लेट पहुंच रही है, इसलिए हमने पैन उठा के साइडों से भी इसको स्टीम दे ली है। बस इसके एजेस जो हैं वो हम चम्मच से अलहदा कर लेंगे। फ्लेम को लो रखना है और जब इसकी साइड चेंज करने लगे तो खुसूसी ध्यान रखना है कि आपका हाथ ना चलने पाए। बस एहतियात से हम इसको दोनों हाथों से पकड़ते हुए इसकी साइड जो है वो चेंज कर लेंगे। और ये देखें बिल्कुल नरम सी शीट हमारे पास, बहुत ही पतली सी शीट जो है वो रेडी हो गई है। तो इस साइड से भी अच्छे से इसको स्टीम दे लेंगे और फिर इसको निकाल लेंगे। और ये देखें इस तरह से हमने सारी शीटें जो हैं वो रेडी कर ली हैं। ये कितनी ज़बरदस्त सी पतली सी रेडी हो गई हैं और इसमें ना हमें बेलने की ज़रूरत पड़ी है हमें और ना ही कुछ आटा गूंदने की ज़रूरत पड़ी है। कितनी जल्दी ये शीटें रेडी हो गई हैं। अब एक शीट हमने यहाँ से उठाई है और इसको मैं हाफ़ जो है वो कट कर लूँगी। हाफ़ जो है मार्क कर लेते हैं पहले इसको, फिर हाफ़ हम इसको कट कर लेंगे क्योंकि हम इसको सिंगल शीट में ही इसकी जो फिलिंग है वो रेडी करेंगे। तो इस तरीके से हम इसको कट कर लेंगे। सेंटर से कट कर लिया। अब साइड से जो एक्स्ट्रा एजेस हैं कोई निकले हुए हैं, थोड़े रफ से हैं, उसको भी हम निकाल लेते हैं। आपने इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना है। यकीन माने बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही मज़ेदार से स्नैक्स रेडी होते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो काइंडली रिक्वेस्ट है कि चैनल का लाजमी विजिट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं बेल आइकन प्रेस करते हुए, ताकि आने वाली न्यू वीडियोज़ आप तक सबसे पहले पहुँच सकें। तो अब इसके अंदर हम फिलिंग रखते हैं और फिलिंग रख के इसको हम फोल्ड कर लेंगे। कुछ भी हमने पानी वगैरह या लई कुछ भी हमने इसके साथ अटैच नहीं की है, बल्कि इसको ये खुद बहुत ही इतनी सॉफ्ट पट्टियाँ हैं, ये खुद ही फिक्स हो जाएंगी। और जब हम इसको दोबारा से हम स्टीम देंगे तो ये खुद सेट हो जाएंगी, इसमें फिलिंग भी बाहर नहीं निकलेगी। ये देखें माशाल्लाह से हमने ये सारे जो हैं ये स्नैक्स रेडी कर लिए हैं। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है ग्रिल पैन, और अगर आपके पास नहीं है तो दूसरा पैन भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये है कि यहाँ से इसका थोड़ा मार्क अच्छा आएगा और लुक जो है इसकी वो अच्छी होगी। तो बस ऑयल इस पर डाल के हम इसको सेपरेट कर लेते हैं और फिर हम फ्लेम हमने ऑन कर दी हुई थी और जो साइड हमने फोल्ड की थी वो हमने नीचे रखी है। और अब बहुत ही कम तेल में हम इनको फ्राई कर लेंगे। ये देखें कि तेल हमने बहुत ही कम यूज़ किया है और ये बहुत ही ज़बरदस्त से बहुत ही क्रिस्पी हो जाएंगे। जब एक साइड से अच्छे से इन पे कलर आ जाएगा तो फिर हम इसकी साइड चेंज कर लेंगे। ये देखें माशाल्लाह से इनकी लुक, और ये बहुत ही क्रिस्पी हो गए हैं। आप इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, यकीन माने कि ये बार बार आप बनाएंगे, इतने मज़ेदार ये रेडी होते हैं। और यहाँ पे फिलिंग वगैरह भी इसकी बाहर नहीं आ रही क्योंकि जिधर से जिस हमने शीट रखी हैं वैसे ही ये सेट हो गई हैं। तो बस इसको अब दूसरी तरफ से भी अच्छा सा कलर देने के बाद हम निकाल लेते हैं और ये हमारे बहुत ही मज़ेदार से सूजी और दही के स्नैक्स जो हैं वो रेडी हो गए हैं। ये देखें आप, इनकी लुक कितनी ज़बरदस्त है। तो आप भी इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह नई रेसिपी, नई वीडियो ज़बरदस्त यम्मी सी रेसिपी के साथ बहुत जल्द दोबारा मिलती हूँ। अल्लाह हाफिज़।